हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्सलेंट गुरुकुल अजमेर में। दोस्तों, पढ़ाई की इस सीरीज में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए नई इन्फॉर्मेशन वाली एक ज़बरदस्त वीडियो। तो दोस्तों, आज अपन वीडियो में बात करेंगे कि ऐसी कौन सी सब्जियां हैं जिनको अपन आमतौर पे यूज़ तो करते हैं डेली लाइफ में, बट अगर उनको फ्रीज में रख देते हैं तो इनसे अपने शरीर को बहुत सारा नुकसान हो सकता है, यहाँ तक कि दोस्तों मौत भी हो सकती है। तो हाँ दोस्तों, अपन देखते हैं कौन सी ऐसी सब्जियाँ हैं। तो देखो, सबसे पहले सब्जी आती है अपने आलू। और ये आलू की जो कार्टून इमेज है, इसको देखते ही आपको वो एक छोटी सी पोएम याद आई होगी। आलू के चालू बेटा कहाँ गए थे, बंदर की झोंपड़ी में सो रहे थे, बंदर ने लात मारी रो रहे थे, पापा ने पैसा दिया हंस रहे थे, है ना। तो वो आपको याद आ गई होगी। तो हाँ दोस्तों, कच्चे आलू को अगर खुले में एक टोकरी में रखना सबसे अच्छा माना जाता है। अगर इसे फ्रिज में रखेंगे अपन, तो ये क्या होता है बच्चों, ठंडा तापमान कच्चे आलू में जो पाए जाने वाला स्टार्च है, जो स्टार्च होता है उसको किस में बदल देता है, ये शुगर में बदल देता है। स्टार्च को किस में बदल देता है, शुगर में बदल देता है। और शुगर में बदलने की वजह से जब अपन इसको पकाएंगे, है ना, आलू की जब सब्जी बनाएंगे तो वो बिल्कुल मीठी मीठी सी हो जाएगी। और आपको पता है कि जो डायबिटीज़ के जो पेशेंट्स हैं, है ना, अगर वो फिर इस सब्जी को नहीं खा सकते हैं, आलू की सब्जी को, क्योंकि उनमें और ज़्यादा मधुमेह रोग या डायबिटीज़ रोग बढ़ने के चांस हो जाते हैं। हाँ, इनको सब्जी बनाने के बाद में फ्रिज में रखा जा सकता है। दोस्तों, अब मैं तीसरे नंबर की जो सब्जी बताने जा रहा हूँ, अगर उसको फ्रिज में रख दिया और बाद में उसका सेवन किया तो ऑन द स्पॉट मौत हो सकती है। तो देखते हैं, भी वीडियो में बने रहिए, इसकी मत करिएगा। अब दूसरे नंबर पे जो आती है सब्जी अपने पास में, वो है खीरा। देखो, ये जो खीरा है ना, ये खीरा ज़्यादातर किस रूप में काम में लिया जाता है, सलाद के रूप में काम में लिया जाता है खाना खाने से पहले। और इसकी एक खास बात बता दूं दोस्तों, अगर आप खाना खाने से पहले अगर 1 या 2 खीरा डेली आप खाते हैं तो इससे आपकी क्या हो गई, भूख बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप 2 रोटी खाते हैं तो 3 खाएंगे, और 3 खाने वाले तो आप 4 खाएंगे। मतलब ये एक सेहत का राज है। अगर आप भी फिटनेस चाहते हैं तो खीरा भोजन से पहले यूज करना चाहिए। मैं करता हूँ यार दोस्तों डेली लाइफ में, है ना, 1-2 खीरा आप भोजन से पहले खा सकते हैं। तो खीरा को आमतौर पर सब्जी माना जाता है। कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर एंड एनवायरमेंटल साइंसेज के अनुसार यदि खीरे को 10 डिग्री सेल्सियस के नीचे 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे तापमान पर अगर 3 दिनों से अधिक समय तक रखा जाता है तो वे तेजी से सड़ने लगती है। तो ये आपकी खीरा क्या होगी बच्चों, सड़ने लग जाएगी। सड़ती क्यों है, ये जो मैं इन सब्जियों को बता रहा हूँ इसका क्यों होता है, क्योंकि ये जो भी सब्जियाँ हैं ये नमी को ऑब्जर्व कर लेती है। जब फ्रिज के अंदर नमी को ऑब्जर्व कर लेते हैं तो ये सब्जियां तेजी से बिगड़ने लग जाती है, सड़ने लग जाती हैं, इनका आकार बदल जाता है और ये एक विष का काम करती है। इसलिए खीरा को फ्रिज में रखने से बचें, और फ्रिज में रखने की अपेक्षा खीरे को सीधे धूप से दूर नॉर्मल जगह पे रखना चाहिए। अपन को नॉर्मल जगह अपने घर में कोई सी भी, जैसे धूप नहीं हो, डायरेक्ट अपने फ्रिज में या किचन, फ्रिज के अलावा किचन में या कहीं पे भी इसको अपन नॉर्मली रख सकते हैं। तो अब देखते हैं दोस्तों, तीसरे नंबर पे कौन सी सब्जी आती है। तीसरे नंबर पे सब्जी टमाटर है ना। और ये सबके घरों की या सब सब्जियों की ये बिल्कुल पसंदीदा सब्जी है टमाटर। और दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि टमाटर को अगर अपन दाल में भी डालते हैं या और भी किसी सब्जी में डालते हैं, इसका यूज क्यों किया जाता है, इसका यूज इसलिए किया जाता है क्योंकि ये इसको डालने से इसमें से एथिलीन हार्मोन निकलता है, जिसकी वजह से क्या होता है, सब्जियां जल्दी पक जाती है। तो टमाटर को भी हमेशा कमरे के तापमान पर ही स्टोर करना चाहिए। फ्रिज में रखने से टमाटर का स्वाद, बनावट और सुगंध प्रभावित होती है। इसलिए टमाटर को ठंडी और अंधेरी जगह में सूरज की रोशनी से कहाँ रखना चाहिए, दूर रखना चाहिए। खिड़की से आने वाली गर्म किरणें टमाटर के पकने की प्रोसेस को तेज कर देती है। फ्रिज में रखे टमाटर की तुलना में फ्रिज से बाहर रखे टमाटर 1 सप्ताह से अधिक चलने की संभावना होती है। तो इसका ये कारण है कि अगर टमाटर को अपन फ्रिज में रखने की बजाय खुले में रखेंगे तो ज़्यादा दिनों तक चल सकता है। और मैंने बोला था ना दोस्तों कि टमाटर जो है एक ऐसी सब्जी बताऊंगा तीसरे नंबर पे, जो अगर उसको फ्रिज में रखा तो मौत हो सकती है। पता है क्यों, कैसे हो जाती है, क्योंकि टमाटर जो है वो कौन सी गैस मैंने बताया था आपको, एथिलीन। तो एथिलीन गैस का रिसाव होता है, उत्सर्जन होता है टमाटर से। अब जब एथिलीन गैस का उत्सर्जन होगा अगर टमाटर को अपन रखा फ्रिज में, तो इससे क्या हो जाएगा, अगर इसको अपन 1-2 दिन तक रख देते हैं तो इसमें विष बन जाता है, यानी कि जहर बन जाता है, और इसके खाने से आदमी की मौत भी हो सकती है। तो इन सब्जियों को अपन आमतौर पे टमाटर है, आलू है, खीरा है ना, इन सब्जियों को अपन फ्रिज से बाहर ही अपन को रखना चाहिए। अब देखते हैं नेक्स्ट
एवोकाडो, ये क्या है, ये कौन सी सब्जी है सर, एवोकाडो है ना। तो इस सब्जी के बारे में अपन देखते हैं। देखो इसकी आकृति कुछ इस तरह से दिखाई देती है ना। इस एवोकाडो में ये जो बीज होता है ये बहुत बड़ा होता है, देख ही पा रहे होंगे आप वीडियो में, देखो कितना बड़ा बीज होता है ना। ये एवोकाडो है, ये आमतौर पे एक फल है, लेकिन इसको सब्जी के रूप में भी यूज किया जाता है। इसकी सब्जी बनाई जाती है जो कि बहुत ही टेस्टी होती है दोस्तों, है ना। तो आपने कभी खाई है या देखा हो तो इसको मेरे को कमेंट में बताना, है ना। इसका देखो पेड़ होता है एक तरह से, इस टाइप से ये पेड़ आपको दिखाई दे रहा होगा, ये इस तरह का कुछ फल दिखाई देता है ना। फिर काटने के बाद में ये ऐसा हो जाता है। इसको ज़्यादातर जैसे खीरे को अपन सलाद के रूप में यूज़ करते हैं ना दोस्तों, वैसे इसको भी सलाद के रूप में यूज किया जाता है। तो इसको भी एवोकाडो को फ्रिज में रखने से इनके पकने की रफ्तार धीमी हो जाती है, मतलब यह है कि लंबे समय तक कच्चे ही रह जाते हैं। वहीं अगर आप इन्हें इनके वास्तविक स्वाद में खाना चाहते हैं तो इनको बाहर ही रखें और इन्हें नेचुरली पकने दें। कोई भी चीज़ होती है ना, जिसको एक तो आम होते हैं या केले होते हैं, कोई भी चीज़ होती है एक नेचुरल पकती है और एक अपन उनको ज़बरदस्ती कोई भी हार्मोन्स वगैरह डाल करके या कोई दवाई इंजेक्शन के माध्यम से उनको पकाते हैं, तो उनका जो टेस्ट है वो नेचुरल टेस्ट जितना अच्छा नहीं रहता है ना। तो ऐसा ये है कि इनको अगर अपन लंबे समय तक फ्रिज में रखेंगे तो ये क्या रह जाएंगे, कच्चे रह जाएंगे। नेक्स्ट आता है लहसुन। आप सभी जानते हैं दोस्तों कि लहसुन जो है आमतौर पे हर सब्जियों को जो स्वादिष्ट बनाने के लिए इसका ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है, किसका, लहसुन का। और लहसुन का भी यही कारण है फ्रिज में नहीं रखने का, क्योंकि ये भी नमी को ऑब्जर्व करता है और नमी को जब ऑब्जर्व करेगा तो ये भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, यानी सड़ने गलने लग जाएगा। और लहसुन है, प्याज है, इनको अपन को मतलब खाना चाहिए, क्योंकि इससे विटामिन ई की जो कमी होती है ना वो दूर हो जाती है। कौन से विटामिन ई की कमी, कौन से विटामिन की, विटामिन ई की कमी। और आपको पता है विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है, बांझपन रोग होता है। कौन सा रोग होता है, बांझपन रोग होता है। तो दोस्तों आप भी चाहते हो कि हमारे को ये रोग नहीं हो, तो आपको रोज 2 कली लहसुन खाना चाहिए या फिर सब्जी में लहसुन का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो लहसुन को भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी जल्दी मॉइस्चराइज ऑब्जर्व करते हैं, इसलिए इन्हें भी प्याज की तरह ठंडी जगह पर रखें। साथ ही साथ उन्हें हवा की ज़रूरत होती है, इसलिए लहसुन को कभी भी थैली में बंद करके भी नहीं रखना चाहिए और फ्रिज में भी नहीं रखना चाहिए। तब दोस्तों यार कितनी शानदार इन्फॉर्मेशन दी है मैंने आपको, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, शेयर कर दो और कमेंट कर दो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलो। कर दो यार दोस्तों, फटाफट करो। अब लास्ट आपको बताते हैं प्याज, इनको अपन मारवाड़ी में क्या बोलते हैं, कांदा। क्या बोलते हैं, कांदा बोलते हैं, सही बात है ना। और ये तो भाई साहब हर घर में हर सब्जी में डाला जाता है, सलाद के रूप में भी इसका यूज किया जाता है। और ये कांदा शब्द को अपन मतलब किसी काम के नहीं होने की संभावना में इसको किया जाता है। जैसे किसी ने बोला कि यार मैं है ना अभी फटाफट से इतना दौड़ूंगा कि मैं 10 मिनट में पहाड़ चढ़ जाऊंगा, तो अपन उसको क्या बोलते हैं, अपन को ऐसा लगता है ना भाई नहीं चढ़ सकता, तो अपन क्या बोलेंगे, कहीं कांदा चढ़ जाएगी यार 10 मिनट में, है ना। तो ऐसे भी इसका यूज किया जाता है। तो दोस्तों अपन बात करते हैं, प्याज को कभी भी फ्रिज में रखना नहीं चाहिए। ऐसा करने से उसमें नमी चली जाती है और फफूंद लगने का खतरा भी होता है, और जो फफूंद वगैरह लग जाती है ये भी सड़ जाता है, गल जाता है और अपने स्वास्थ्य के लिए यह हानिकारक होता है। तो दोस्तों अपन ने देखा कौन कौन सी सब्जियां जो है उनको फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। सबसे पहले अपन ने देखा था आलू, फिर देखा था अपन ने खीरा, फिर टमाटर, फिर देखा था एवोकाडो, फिर अपन ने देखा था लहसुन और फिर देखा था लास्ट में अपन ने प्याज। तो इन 6 सब्जियों को कभी भी फ्रिज में नहीं रखना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू, शुक्रिया, धन्यवाद।